औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ मैं अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। मोअज़्ज़िज़ सामीन कराम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपके तमाम जायज़ हाजात को पूरा करे। अल्लाह पाक आपकी मुश्किलात का हल फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। आज हमारा मौजू है ख्वाब में खांसी करना, खांसी करते हुए देखना, इसकी ताबीर क्या है। इसकी मुख्तलिफ सूरतें हैं, मुख्तलिफ ताबीरें हैं जो इस वीडियो में बयान की जाएंगी। अगर आपने इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दें, घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। अगर आप ख्वाबों की सच्ची ताबीर जानना चाहते हैं तो वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। हज़रत इब्न सीरीन रहमतुल्लाह ने फरमाया है ख्वाब में खांसी करने की 5 वजह बयान की हैं। मसलन तर खांसी करना, खुशक खांसी करना, बलगमी खांसी करना, खांसी में से खून निकलते देखना, खांसी ऐसी करना जिसमें सफरा निकले, रेशा निकले। इसकी क्या ताबीरें हो सकती हैं। अगर कोई शख्स ख्वाब में खांसी करता है तो दलील है किसी के आगे शिकायत करेगा या माल की शिकायत करेगा जो ज़ाया हो गया है, जिसका नुकसान हो गया है, इस चीज़ की अलामत है। और अगर इसको खुशक खांसी आ रही है ख्वाब में तो दलील है इसकी शिकायत महाल और बेहुदा होगी। अगर कोई शख्स अपने आप को खांसते हुए, इस कदर खांसते हुए ख्वाब में देखे कि इसकी हालत गैर हो जाए, बहुत ज़्यादा खांसी करते हुए अपने आप को देखे, खांसी रुकने का नाम ही ना ले, तो इसकी ताबीर ये है ये ख्वाब देखने वाला अनकरीब वफात पा जाएगा, इंतकाल करने की अलामत है। अगर कोई शख्स ख्वाब में अपने आप को खांसते हुए देखे तो इसकी ताबीर ये भी है इस शख्स के दिल में शिकवा शिकायत है, कोई ना कोई इसके दिल में बुराई मौजूद है और वो किसी को बयान नहीं कर रहा। हज़रत जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं अगर कोई ख्वाब में शख्स खांसता है, दलील है इसको बादशाह किसी बड़े आदमी की तरफ से नुकसान पहुंचेगा, कोई इसको आफत आएगी। इसी तरह कोई शख्स अपने आप को खांसी करता हुआ देखे, इसकी ताबीर ये भी है ख्वाब देखने वाले का कोई ऐसा राज फाश हो जाएगा जो कि वो आज तक छुपाए हुए बैठा है, उसने आज तक दिल में छुपाया हुआ है, वो उसका राज ज़ाहिर हो जाएगा, इस चीज़ की अलामत है। अगर कोई शख्स ख्वाब में तर खांसी करते हुए देखे, अपने आप को तर खांसी ही करते हुए देखे, ऐसा शख्स अपनों से शिकायत करेगा, अजीज़ों रिश्तेदारों से, घर वालों से शिकायत करेगा, गिला शिकवा करेगा। इसी तरह कोई शख्स ख्वाब में खांसी करे और इसके मुंह से खून भी निकले, इसकी ताबीर ये है ख्वाब देखने वालों को अपनी औलाद से तकलीफ़ पहुंचेगी, अपने बेटों से शिकवा शिकायत करेगा। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखे कि उसकी खांसी जर्द रंग की है, ख्वाब देखने वाला किसी से शिकायत करेगा, किसी को भी माफ़ नहीं करेगा, इस इंसान को हर किसी से शिकायत होगी। अगर कोई शख्स ख्वाब में किसी बड़े अमीर शख्स को ख्वाब में खांसता हुआ देखे, इसकी ताबीर यह है वो शख्स दीन का खैर ख्वाह होगा, दीनदार ईमानदार होगा। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखे उसको खांसी आ रही है या आई है, ख्वाब देखने वाला कमज़ोर और बुज़दिल आदमी है, इसकी कमज़ोरी की निशानी है। अगर कोई शख्स ख्वाब में ऐसी खांसी करते हुए देखे जिस खांसी से ज़्यादा उम्र के लोग, बूढ़े लोग खांसी करते हैं, बलगमी खांसी करते हैं, उनकी खांसी में बलगम आ रही है, इसकी ताबीर है ऐसा शख्स गम, तकलीफ़, मेहनत, मशक्क़त से निजात पाएगा, इस चीज़ की अलामत है। मोअज़्ज़िज़ सामीन कराम, अगर आपको हमारी वीडियो जो अच्छी लगी है, पसंद आई है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा सदका जारिया समझ कर लाइक करें और शेयर करें। अल्लाह पाक आपके हामी नासिर हों। जज़ाकल्लाह।